हस्बैंड वाइफ तो मेरे को लगता है आज तक भी हम लोग को लगता है कि हम हस्बैंड वाइफ है, क्योंकि मैं उसको बोलूंगा बे, तो मुझे बोलेगा बे, तो दिस इज व्हाट वी टॉक दे लाइक डू दिस। दे हैव अ वेरी धतेला गालियां चैट। गलौज चलती है हमारी। हस्बैंड मेरे को तो समझ में आया था, वो मेरा, मैंने बोला, तू पति है? मुझे आज तक विश्वास नहीं हो रहा है कि तू मेरा पति है। अरे भैया देख, मैं तो एक बात बोलती हूँ जिंदगी में, मैं हमेशा बोलती हूँ ना कि अब ये कुछ करता ही नहीं है, करता ही नहीं। मैं हाथ जोड़ के पब्लिक को बोल रही हूँ, लड़कियों को और अभी बीवियों को, these are few tips what I'm